बताने जा रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं, तो मैं आप यही आशा करूँगा कि आपको कभी भी किसी रोग के लिए किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके रसोई घर में जो चीज़ें रखी हैं वही आपके रोग का निवारण कर देंगे। अब जैसे आपके कान में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, सुनाई देना कम हो गया, तो आप अदरक का रस निकालें 10 ग्राम, और इसके अंदर 30 ग्राम आप सरसों का तेल मिला दें। अब इसको धीमी आंच पे इतना गर्म करें कि जितना भी अदरक का रस सोख हो जाए, सिर्फ तेल तेल हो जाए। अब ये तेल ठंडा होने के बाद छान लें। छान करके इसके अंदर 2 ग्राम देसी कपूर मिला दें। अब इसमें से 4-4 बूंद कान में डाल के और मुंह को ऐसे चलाएं जैसे आप कुछ खा रहे हैं, और 10 मिनट के बाद फिर कान सीधा करके और किसी सिलाई पे थोड़ी रुई लगा के उसको साफ कर लें। साफ करने के बाद एक बार के डालने से आपके कानों में जो भैं भैं सह आवाज़ आ रही थी उसमें 15 से 20% की कमी आ जाएगी। फिर ये क्रिया आप हर 3-4 घंटे बाद करते रहें, और रात को सोती दफ़ा 4-4 बूंद कान में डाल के ऊपर रुई लगा के सो जाएं, सुबह उठ के साफ कर लें। तो यदि आपकी थोड़े दिन की आवाज़ है तब तो आपकी 15 दिन में समाप्त हो जाएगी, परंतु यदि लंबे समय की तो इसमें महीना डेढ़ लग सकता है। परंतु आप इसमें खान पान का ध्यान देना। मीट, शराब, मछली, शराब, चाय, कॉफ़ी, बर्गर, पिज़्ज़ा, मैदे की चीज़ें, तली चीज़ें, इन सब से परहेज करना पड़ेगा। और दिन का खाना सूर्य उदय होने से 2 घंटे से लेके सूर्य 12 बजे से पहले पहले खाना खा लें। खाना खाते समय 2 गिलास गर्म पानी में लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पिएँ। खाना आप किसी भी अनाज का खाएं, उसका छिलका उतार के नहीं फेंकना, चोकर उसके साथ चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियां तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं तो दालें भी आप ले सकते हैं, परंतु दाल छिलके वाली धुली दाल नहीं लेनी, नहीं तो आपको पूर्ण लाभ नहीं होगा। खाना खाने में, पानी पीने में यदि आप 1 घंटा लगाते हैं तो आपके कानों में चाहे कितना भी भयंकर से भयंकर, कितने पुराने से पुराना रोग होगा, 1 महीने में हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। परंतु एक बात का ध्यान रखना कि रात्रि 9 से 10 के अंदर सो जाना। सुबह 4 बजे उठ के आधा घंटा कपालभाति, 15 मिनट भस्त्रिका, 8-10 बार अग्निसार, 15-20 बार उज्जयी, 25-30 बार भ्रमणी करना बिल्कुल नहीं भूलना। इसके बाद 1 घंटा लोन विलोम। फिर आपके पास टाइम है तो 1-1, 2-2 मिनट मनुकासन, पवनमुक्तासन, गौमुखासन, शवासन, सर्वांगासन, हलासन, शीर्षासन, ये सारी क्रिया करते हैं तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको कभी किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो टीवी के माध्यम से बीमारी के अनुसार मैं आपको नुस्खे बताता हूँ, यदि आप इनको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं, तो मैं आशा करूँगा कि आपको कभी भी किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितनी भी हम दवाइयाँ प्रयोग में लाते हैं सब हमारे रसोई घर में होती हैं। मेरा नाम प्रेमलता सोलंकी है, मैं हैदराबाद से हूँ।